हेलो फ्रेंड, देखिए ये है खुशी। इसका नाम है खुशी। इसका 4 बच्चा था जो ये नहीं देख रही थी। दिन भर सुबह से गायब थी। आए खुशी, आए आ इधर आ खुशी, आ ले ले आ। देखिए ये गायब थी तो इसका बच्चा का कौन था, कितना ध्यान रखेगा आदमी के घर में काम नहीं है। अभी देखिए कटासवा की बिलार इसका बच्चा को मार दिया 3 गो के। अभी एगो जिंदा है तो आके हम ही लोग पर चिल्लाती है। हम बोल रहे थे ये छोड़ छोड़ के जाती है ना, एक बच्चा को कोई काटे उठेगा तो आके हम ही लोग पर चिल्लाएगी। लगता है ना जैसे हम इसका नौकर हैं। इसका ये बच्चा देख चल जाएगी और हम लोग इसका देखिए देख रहे हैं। हम बोलते थे कि मत जोड़े, छोड़ के मत जोड़े, तो जाएगी नाचेगी, सारा दिन नाचेगी। और देखिए अभी आके चिल्ला रही है। हम लोग क्या करेंगे बोलिए? रुकिया आ